अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं करता हूँ सब लोग खैर करिए जैसे होंगे। अल्लाह के शुक्र मैं भी ठीक हूँ। आज जो ना फिर मैं अपने सेटअप पे आ गया हूँ। तो आज जो ना आपको एक गुड न्यूज़ और दूंगा, क्योंकि आपको पता है कि मैं जो ना आपको सरप्राइज देता रहता हूँ। और वो गुड न्यूज़ दूंगा जिनसे मैंने मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। तो जो मैंने आपको टोटके बताए थे और मेडिसिन बताई थी, वो मैंने इंशाल्लाह ताला यूज की। और सॉफ्ट फूड भी जो मैं बताता रहता हूँ, तो वो भी मैं यूज करवाता रहता हूँ। तो इंशाल्लाह ताला उसका भी जो ना रिजल्ट बहुत अच्छा आउट क्लास आया। तो ये वो सरप्राइज है जिनसे मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये इस साल जो ना ब्रीड करेंगे। तो ये आपस में बॉन्ड ही नहीं थे जोड़े जोड़े, जो आपको जो ना मैं अभी दिखाऊंगा। तो मेडिसिन का कमाल है, और सॉफ्ट फूड में जो मैं बनाता हूँ और वो भी शेयर करता हूँ आपसे, वो भी दिखाता हूँ। क्योंकि वो मैं खिलाता हूँ, मेडिसिन यूज करवाता हूँ, तो उसका आउट क्लास रिजल्ट आया मेरे पास। तो मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करें। और इसी तरह जो ना मैं आपके लिए जो ना लेटेस्ट से लेटेस्ट जो ना अपडेट लेके आता रहूं और आपसे शेयर करता रहूं। तो अब चलते हैं अपने सरप्राइज की तरफ, आपको दिखाते हैं। तो आए आपको दिखाएं। ये देखें, इस वाले जोड़े को मैंने दिया हुआ था बॉक्स। तो इससे मुझे उम्मीद नहीं थी, क्योंकि ये जोड़ा जो ना बाउंड ही नहीं था हो रहा। तो मैंने बहुत कोशिश की है, तो बाउंड ही नहीं था हो रहा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये जो ना ब्रीड करेगा। ये जो फीमेल थी ना, वो मेल को जो ना मारती थी, जब भी पास आती थी वो बाउंड ही नहीं होती। तो मुझे नीचे आया कि ये ना जो इस साल जो ना ब्रीड करेंगे या बाउंड होगा जोड़ा। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो ना बाउंड हो चुका हुआ है। तो मैं कितने दिन बाद वीडियो बनाने लगा हूँ, तो मेरे पास टाइम नहीं था, बिजी था इसी वजह से। तो आज जो ना मैं आपको दिखाता हूँ। मैं आया हूँ वैसे रोज जो ना मैं रात को चक्कर लगाता हूँ, तो देखता हूँ परिंदों को। तो मैंने देख लिया हुआ था कि इस जो ना फीमेल ने सरप्राइज दिया हुआ है। तो मैं क्या, चले मैं आपके दोस्तों के साथ जो ना शेयर करता हूँ। तो आए आपको जो ना दिखाते हैं, तो आपसे शेयर करते हैं। फीमेल अंदर ही बैठी हुई है। तो इसे जो ना अब नॉक कर लेंगे, कि इससे ये होता है कि जो ना एकदम से खोले ना, फीमेल जो ना डर के भाग जाती है, अंडे वगैरह जो ना वेस्ट हो जाते हैं। तो ये अंदर ही बैठी हुई है, तो एग वगैरह इसने दिया हुआ है। ये देखें, आगे बैठी हुई है फीमेल, वो देखें एग उसके नीचे ही है। ठीक है, तो इसे डिस्टर्ब नहीं करेंगे, क्योंकि ये फिर तंग करेंगे, भाग जाएगी एग पे जो ना उठ के बाइट को भागेगी। तो इसी वजह से इसे तंग नहीं करेंगे। अब जो ना नीचे देखते हैं, इसने भी जो ना मैंने देखा था थोड़े दिन पहले, नेस्टिंग मुकम्मल की हुई थी, फुल तैयार कर ली हुई थी। ये भी जोड़ा जो ना बाउंड हो चुका हुआ, क्योंकि इसकी भी उम्मीद नहीं थी मुझे, क्योंकि ये जो ना बहुत ज्यादा तंग करते थे। मैं इनको बाउंड करना चाह रहा था, पर ये होते नहीं थे। तो जब मैंने ये इनको कोर्स वगैरह करवाया, सारा सॉफ्टवेयर यूज करवाई है, तो इसने भी जो ना नेस्टिंग फुल मुकम्मल की हुई है। ठीक है, तो फीमेल बाहर ही बैठी हुई है, पहले अंदर बैठी हुई थी, अब बाहर आ गई है। ठीक है, ये भी एक आधे दिन तक जो ना 2 दिन तक ये एग ले कर देगी। ठीक है, उसके बाद ये फीमेल थी, इसने तब एक एग दिया, बस अब चेक करते हैं तो इसने कितने एग वगैरह दिए हैं। ये भी जो ना मेरी बहुत अच्छी फीमेल है। ठीक है, पहले आपको पता है ना कि इसके एग जो ना वेस्ट हो गए थे, चूंटिया ने हमला कर दिया था। तो फिर मैंने कुछ दिन ना इसे रेस्ट दिया है, तो बॉक्स उतार दिया हुआ था, फिर दिया हुआ है। तो अब फिर जो ना इसको देखेंगे किसने कितने जो ना इसने एग दी वगैरह दिए हैं। फीमेल अंदर ही बैठी हुई है, मेल भी अंदर ही बैठा हुआ है। तो अब देखते हैं इसे। मेल भी अंदर है, फीमेल भी अंदर है। तो वो देखें, माशाल्लाह 4 एग आए हुए इनके पास। ठीक है, तो मेल बाहर आ गया, फीमेल भी अंदर थी। तो यार इस वाले जोड़े ने भी ना अभी तक मेरे पास एग ले नहीं किया हुआ है। ये भी बाउंड हो चुका है, एग ले नहीं कर रहा है। इसका भी ना मैं इलाज करूंगा, क्यों इसके पर जो ना एग आए हैं, क्योंकि ये भी जो ना मुझे बहुत तंग कर रहा है। तो इसके पास अभी तक एग नहीं आए।
आ गया हुआ माशाल्लाह, एग आ गया हुआ। आज ही मैंने देखा है इसका, इसका मैंने चेक ही नहीं था किया। तो एक एग आ गया हुआ। ठीक है, इससे मुझे उम्मीद नहीं थी क्योंकि काफी देर हो गई जिसका मैं बॉक्स चेक करता था, पर इसके पास ना एग वगैरह नहीं थे। आज जो ना माशाल्लाह आ गया हुआ, आज ही मैंने भी देखा है क्योंकि मैंने कल परसों देखा था इसका बॉक्स था, अब कुछ नहीं था। तो माशाल्लाह एक एग दे दिया हुआ। तो अब जो ना ये देखे ना इस वाला जोड़ा, ये भी फुल जो ना बाउंडेड है, मेरा जोड़ा बाउंड हो गया हुआ, नेस्टिंग भी मुकम्मल कर ली हुई है। तो इसे भी जो ना मैं सॉफ्ट फूड वगैरह दे रहा हूँ फुल। और वो जो मैंने आपको मेडिसिन बताई हुई है ना, तो जिन भाइयों को नहीं देखी हुई कि कौन सी मेडिसिन है, तो वो ऊपर मैं लगा रहा हूँ उसकी वीडियो वगैरह जो ऊपर स्क्रीन पे। तो वो जाके भाई स्क्रीन पे वो जो वीडियो क्लिक करके जाएं वीडियो पे, तो जाके वीडियो देखें, लाइक और सब्सक्राइब कर लिया करें मेरे चैनल को। तो जाके फुल वीडियो देखें, बहुत कमाल की मेडिसिन है। जिन भाइयों के बर्ड जो ना बाउंड नहीं हो रहे, क्रॉस वगैरह नहीं हो रहे, एग वगैरह नहीं आ रहे, तो जिनका भाइयों का इंडोर सेटअप है तो उनके पास धूप नहीं आती, वो धूप की कमी भी पूरी करता है। सारे उसमें किसका हर तरह का उसमें जो ना फायदा ही फायदा है उस मेडिसिन में। किसी किस्म का भी मसला हो तो वो मेडिसिन यूज करवाएं। धूप के हवाले से इंडोर है, धूप नहीं आता, वो विटामिन सारे जो विटामिन है वो भी पूरे करता है, हर चीज पूरे करता है उसकी। तो उनको धूप की कमी भी पूरी करता है। तो बर्ड्स एग वगैरह ना आए, एग भी देते हैं, क्रॉस ना करते हो क्रॉस भी करते हैं, हर तरह का मामला है। तो बहुत कमाल की मेडिसिन है। जिन भाइयों ने नहीं देखी वो जाकर वीडियो देखे पूर, तो वो अपने जो बर्ड्स जोड़े वगैरह जो नहीं ब्रीड कर रहे, जो नहीं बॉन्ड हो रहे, वो यूज करवाएं। और सॉफ्ट फूड भी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल से बताऊंगा, तो वो भी आपने डालनी है। अब जो मौसम चेंज हुआ, बहुत कमाल का रिजल्ट आएगा आपके पास। तो ये देखे ना, अब इसके पास भी देखे ना नेस्टिंग वगैरह मुकम्मल की हुई है इसने। तो अब चेक करेंगे, ये अंदर वगैरह जाता है, वैसे बैठता है, पर एग वगैरह नहीं आए। तो मैं चाहता हूँ कि आपसे ये देखे ना शेयर करूँ। अभी तक ना ये देखे नेस्टिंग मुकम्मल की हुई है इसने, तो एग वगैरह अभी नहीं आए। कुछ जोड़े होते हैं कि जो ना लेट जो ना ब्रीड करते हैं, वो उनको टाइम होता है, वो रॉ फूड तो दे रहा हूँ मैं उनको। कुछ लोग जोड़े वगैरह ऐसे होते हैं कि जो जो ना देर से जो ना ब्रीड करते हैं अपनी मर्जी से। तो इसी वजह से मैं इनको जो ना सॉफ्ट फूड वगैरह जो ना तो उनके दे रहा हूँ। तो आप लोग भी ना सॉफ्ट फूड दाने से ज्यादा जो ना सॉफ्ट फूड दिया करें, उसका बहुत ज्यादा फायदा होता है। तो ये जो ना मैंने आज जो मैं क्या अपने दोस्तों के साथ शेयर करूँ, ये बहुत कमाल का रिजल्ट मेरे पास आया है। तो इनसे उम्मीद नहीं थी मुझे कि ये ब्रीड वगैरह करेंगे, तो ये ब्रीड इसने माशाल्लाह कर दी हुई है। तो इनके पास भी जो बच्चे थे वो भी बड़े हो गए हमें। नीचे मेरे पास जो जोड़ा था ये वाला, तो अब जो ना बाइडी आके बैठे हुए हैं, ये देखें, इधर आए मैं आपको दिखाऊं। ये देखें माशाल्लाह, एक वो अंदर चले गए, अब ये बाइडी आके बैठे हुए हैं। बकाया वो फीमेल और मेल अंदर चले गए हैं, एक बेबी चले गया। तो ये देखें माइड काफी बड़े होंगे हमें। तो इस वाले जोड़े को भी ये जो नीचे है ना मेरे पास क्रीमिनो और डैकिनो का, तो ये देखें, ये अभी ना इनकी एज पूरी नहीं है, मैंने इसी वजह से ना इनको अभी बॉक्स नहीं दे रहा। तो एज इनकी छोटी थी अभी, इसी वजह से नहीं मैंने इनको वगैरह बॉक्स दिया। ये इनको भी जब एज इनकी पूरी हो जाएगी इनको भी देंगे। तो ये थी आज की छोटी वीडियो। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।